जय जगन्नाथ स्वागत करुच्ची ट्रू एंड रियल यूट्यूब चैनल को जोठी की आपण माने केवल सत आउ बड़ लेटेस्ट अपडेट पाई परिबे। आउ आजिर सबुठारु बड़ लेटेस्ट अपडेट है बंगोपसागर में सृष्टि होइतिबा लघुचाप को लेकिन बर्तमान जहाँ किसी बड़ लेटेस्ट अपडेट आसूची कि गत 2 दिन है जो साइक्लोनिक सर्कुलेशन बा घूर्णी बलय सृष्टि होइतिला पूर्व केन्द्रीय बंगोपसागर और यार संलग्न दक्षिण बंगोपसागर रे आज यह एक लघुचाप क्षेत्र में अलरेडी परिणत हो सारी जहाँ किसी बड़ लेटेस्ट अपडेट आसूची आपको प्रथम मुझे जनाऊँगी। तो लघुचापटी अलरेडी सृष्टि होगला आगक यह अधिक घनीभूत होबार अधिक इंटेंसिफाई होबार संभावना अच्छी। वर्षा अलरेडी गतकाली किसी जिला मानक आरंभ हो जाइए। आज भी किसी जिला मानक वर्षा सहित पवन बेग समुद्र उपकूलवर्ती जिला मानक अधिक रही। किसी जिला मानक पाग कोहला रहा सहित झिपिझिपि वर्षा होउची। आगकू जेतेबेले लघुचापटी अधिक इंटेंसिफाई हबो आसंता काली आ परदिन आम ओडिशार अधिकांश उपकूलवर्ती जिला मानक भल वर्षा करइबो। किसी जिला मानक हेवी टू वेरी हेवी रेनफॉल बा प्रबल रु अति प्रबल वर्षा हेबा सहित पवन बेग किछि मात्रा रे जोर धरिबो। तो प्रकृत में जेहेतु अक्टोबर 29-30 रे यह अधिक घनीभूत होगा जाऊँगी। आउ एक टाइफोन बा साइक्लोन रामिनेंट बा अवशिष्टांश आसिक पुणी ए लघुचाप सहित मिसिबो जहाँकि अधिक बलशाली हम लघुचापटी जहाँ किसी अमेरिका पाणीपाग विज्ञान केन्द्र कहूँ। तो प्रकृत में यही लघुचापटी अधिक घनीभूत होइकी साइक्लोन बा बात्या रूप नब कि कौन जदि भी बात्या रूप न निए ताहले केते घनीभूत होइकी आम ओडिशार को जिला मानक केते प्रबल वर्षा पवन करइबो कौन ए लेटेस्ट अपडेट अच्छी ए सब को जानिबा पई निहाती भिडियोटी को शेष पर्यंत देखिबा सहित एबे ही भिडियोटी को समस्त मन करी गोटे गोटे लाइक दे दियंतु। नुआ करी चैनल आसिले चैनलटी को सब्सक्राइब करके पाखर आसुतबा घंटी दबाइकी ऑल कर दियंतु। पर्टिकुलरली आपण मानक जिला मानक आपण मानक एरिया मानक लघुचाप वर्षा बन्या बात्यार सबुठार फास्ट आ सठिक अपडेट सब बेले जाइए आपण मानक पाखे पहुँची जीवो। देरी न करी आरंभ करबा कौन वर्तमान ताजा अपडेट जहाँ किसी आसूची किसी वेदर फोरकास्ट डिपार्टमेंट तरफ कि ऑलरेडी एक लो प्रेशर एरिया बा एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि हो सारी दक्षिण बंगोपसागर रे जहाँ कि धीरे धीरे अधिक घनीभूत हम कारण पूर्वर जमी एक्सपेक्टेशन लगा जाउथला कि पूर्व केन्द्रीय बंगोपसागर संलग्न साउथ बे ऑफ बेंगल रे एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन सृष्टि होगा कथा सेम से जो दिन प्रेडिक्शन करा जाउथला सही दिन ताने गत 2 दिन पूर्व यह सृष्टि है आउ कहुला कि आज सुधा एक लो प्रेशर एरिया रे कन्वर्ट हम सेम से गत काली ठारू आपण माने प्रभाव यार देखा पाउथे। अधिकांश उपकूलवर्ती जिला मानक पाग कोहला रहा सहित झिपिझिपि वर्षा होता काली भी देखिथे आपण मैंने नॉर्थ कोस्टल एरिया मानक जोटि की वार्निंग कौन नथिला किंबा अलर्ट नथिला कि यही जिला मानक वर्षा हो किंतु से सब जिला मानक वर्षा होता बालेश्वर हो भद्रक हो जाजपुर केन्द्रापड़ा पुरी जिले में पाग कोहला करने सहित किसी एरिया मानक हल्का बुंदाबुंदी वर्षा होता। आ वेदर फोरकास्ट डिपार्टमेंट तरफ कहुला कि साउथ कोस्टल एरिया मानक गजपति गंजाम रायगड़ा कोरापुट मालकानगिरी नवरंगपुर ए सब जिला मानक हेवी रेनफॉल हो पारे प्रबल वर्षा हो पारे। तो तेणुक जेहेतु लघुचापटी अलरेडी सृष्टि हो जाइए यह अधिक घनीभूत होवार संभावना अच्छी आसंता काली परदिन मध्य जार प्रभाव में वर्षा भल वर्षा सबू जगह उपकूलवर्ती जिला मानक ढालिबार संभावना अधिक अच्छी। एइथिपाई कि यही जो लघुचापटी अधिक घनीभूत होबार कारण एया कि आउ एक टाइफोन लैंडफॉल हम जार रामिनेंट आसिकी पुणी केन्द्रीय बंगोपसागर में पशिबो आ ए लघुचाप सहित मर्ज करने द्वारा यह अधिक घनीभूत होबार संभावना अच्छी जहाँ द्वारा प्रबल वर्षा करइबो केवल ओडिशा नुहे पूर्व जमी कही ओडिशा तेलंगाना तमिलनाडु आंध्र प्रदेश केरला कर्णाटक पुडुचेरी पर्यंत हेवी टू वेरी हेवी रेनफॉल बा प्रबल रु अति प्रबल वर्षा करइबो। आम ओडिशा रे मध्य यार इंपैक्ट देखा मिलूँ। आगकू आज राति ठारू वर्षार परिमाण वृद्धि पाइपे। समुद्र उपकूलवर्ती जिला मानक तटवर्ती एरिया मानक वर्षा सहित पवन बेग हल्का अधिक रहिबो। आज भी आपण मैंने देखा पाउथे केन्द्रापड़ा हो बालेश्वर हो भद्रक हो समुद्र तटवर्ती लो लाइन एरिया मानक देखा पाउथे पवन बेग हल्का टिके अधिक अच्छी। पाग तो कोहला रही झिपिझिपि वर्षा होची किंतु वर्षार परिमाण आगकू आज संध्या राति पाखर वृद्धि पाइबो। को जिला मानक स्पेशली जानिकी रखंतु सबुठु अधिक वर्षार संभावना अच्छी पुरी गजपति गंजाम रायगड़ा कोरापुट मालकानगिरी नवरंगपुर यही जो 7-8 जिला मानक भल वर्षा कर पवन बेग लो लाइन एरिया मानक अधिक रहिबो। ता सहित बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर ए सब जिला मानक वर्षार संभावना अच्छी। पाग कोहला किसी एरिया मानक रही पारे झिपिझिपि वर्षा हो किसी जिला मानक तुहा वर्षा आगक 3 दिन पर्यंत कंटिन्यूसली लगी रही पारे। स्पेशली आम ओडिशा रे आगक 3 रु 4 दिन पर्यंत भल वर्षार संभावना अच्छी। तो जहाँ भी हो जितेबाला यही लघुचापटी अधिक घनीभूत हम आसंता काली सुधा बा जो साइक्लोन रामिनेंट आसिक मिसिला परे केते बलशाली लघुचापटी होउची केते भयंकर रूप नौची आगकू कौन यह बात्यार कन्वर्ट होउची कि यह केवल लघुचाप सीमित रोची
କେଉଁ ଜିଲ୍ଲା ମାନଙ୍କରେ କେତେ ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ପବନ କରାଇବ ଯାହା ବି କିଛି ଲାଟେଷ୍ଟ ଅପଡେଟ୍ ଆସିବ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଅପଲୋଡ଼ କରିଦେବି ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଖରେ ପହଞ୍ଚିଯିବ। କିନ୍ତୁ ଏଇଆ କନଫର୍ମ ରୁହନ୍ତୁ ବାତ୍ୟାର ସମ୍ଭାବନା ଜମାରୁ ନାହିଁ। ଏହି ଲଘୁଚାପଟି କେତେ ଘନୀଭୂତ ହେଉଛି କେଉଁ ଜିଲ୍ଲା ମାନଙ୍କରେ କେତେ ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ପବନ କରାଇପାରେ ଯାହା ବି କିଛି ଲାଟେଷ୍ଟ ଅପଡେଟ୍ ଆସିବ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଅପଲୋଡ଼ କରିଦେବି ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଖରେ ପହଞ୍ଚିଯିବ। ସେଥିପାଇଁ ନିହାତି ଚ୍ୟାନେଲ ସହିତ ଜଡ଼ିତ ହେଇକି ରୁହନ୍ତୁ। ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ ଲାଗିଥିଲେ ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଖକୁ ସେୟାର କରିବା ସହିତ ଛୋଟିଆ ଲାଇକ୍ଟେ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେବା ପାଇଁ ଭୁଲିବେନି। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ, ବନ୍ଦେ ମାତରମ୍।